इसकी वजह से उसे ऑफिस से निकलते हुए देर रात हो जाती थी, लेकिन फिर भी वो मरीन ड्राइव जरूर जाता था। उसके लिए ये एक ऐसी जगह थी जहां वो अपने दिमाग को शांत कर सकता था। एक रात उसे ऑफिस से निकलते हुए 2 बज गए। वो रोज की तरह उस रात भी मरीन ड्राइव पर गया, लेकिन उस रात हवा में एक अजीब सी ठंडक थी। मरीन ड्राइव पर ठंडी रात में अक्सर कई लोग वहां बैठा करते थे, लेकिन उस रात रोहन वहां बिल्कुल अकेला था। दूर दूर तक उसे कोई नजर नहीं आ रहा था, लेकिन वो ये सब इग्नोर करके कान में ईयरफोन्स लगाए वहां वॉक करने लगा। वो गाना एंजॉय करते हुए वॉक कर ही रहा था कि अचानक उसकी ईयरफोन्स में आवाज आनी बंद हो गई। उसका फोन अचानक से